भाई आज मैं एक ऐसा जगह आया हूँ, बहुत ही प्यारा जगह है भाई, वो भी हमारे छत्तीसगढ़ में शक्ति ज़िला में। आपको दिखाता हूँ मैं। ये देखो भाई, बहुत ही प्यारा जगह है भाई। आप देख सकते हैं व्यूज़ पीछे का, बहुत ही प्यारा जगह है भाई। आपको जूम करके दिखाता हूँ। पूरा पहाड़ है, चट्टान से बना है। ये देख रहे हो, बहुत ही प्यारा जगह है भाई। गाइस आप लोग कमेंट करके बताइए इस जगह का क्या नाम है गाइस।